तो हे गाइस, वेलकम बैक टू माय वीडियो और स्वागत करती हूँ आपका इस व्लॉग में। तो आज के व्लॉग में हम अनबॉक्सिंग करेंगे। ये ना मुझे लंदन से आया है और ये मेरी मासी जो है फॉरेन वाली, उन्होंने भेजा है। और ये एयरपॉड्स है कुछ ऐसे गिफ्ट करके। और ये लंदन इंग्लैंड इसका वो रखा है, एड्रेस लिखा है। तो देखते हैं फटाफट से कि कैसा है। इसको अनबॉक्स करते हैं। मेरे को इतनी एक्साइटमेंट हुई है ना इसको, पर इसको खोलूं कैसे गाइस? ये होगा है ना, तो यहाँ पे टेप। कुछ ऐसा करके है। और ये कवर है। ऐसा कुछ है। वो कितना क्यूट है भाई, ये देखो। तो ये रिसीव हुआ है मुझे।